हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू दी डिटेक्टिव। तो फ्रेंड्स, आज जैसे कि आप देख ही सकते हैं हमारे पास एक प्रोडक्ट है जिसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये है एक प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड मैक्स प्लस जो कि आता है हमारे पास जेब्रॉनिक्स की तरफ से। तो फ्रेंड, इससे पहले भी हमने एक जेब्रॉनिक्स का जो है टाइफून कैबिनेट की अनबॉक्सिंग करी थी, जिसका रिव्यू अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आई बटन में क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। मेरे सबसे बहुत ही अच्छा एक वो प्रीमियम गेमिंग कैबिनेट था। साथ ही साथ जो ये आज प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड मैक्स प्लस है, इसकी भी हम अनबॉक्सिंग और एट द एंड में मैं आपको कुछ इसके रिव्यू दूंगा कि ये किस प्राइस पॉइंट पे आता है और कितना ज्यादा अच्छा है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर स्टार्ट करते हैं आज की इसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बॉक्स है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पे आपको सामने लिखा हुआ प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड मैक्स प्लस और जेब्रॉनिक्स का काफी अच्छा लोगो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एंड यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा 104 मल्टीमीडिया कीज, यूएसबी, हैवी ड्यूटी, 7 एलईडी मोड, मल्टी कलर एलईडी एंड 5 एलईडी ब्राइटनेस लेवल। एंड अगर मैं थोड़ा बैक की साइड जाऊं तो एट द बैक में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारी जो डिटेल्स हैं वो दी हुई हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे जो है ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके का कुछ जो ये जेब्रॉनिक्स का मैक्स प्लस प्रीमियम आरजीबी गेमिंग मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है आपको देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी जो है केबल्स वगैरह भी मिल जाएंगी और यहाँ पर साइड में आपको जेब्रॉनिक्स की जो है ब्रांडिंग मिल जाती है। सो जैसे कि मैं बता ही रहा था फ्रेंड्स आपको कि इसमें 104 कीज मिल जाती है ओवरऑल, जिसमें से आपको 12 मल्टीमीडिया कीज मिल जाती हैं जो कि आपको सर्च करने के कैलकुलेटर, म्यूजिक, रिवाइंड, पॉज, फॉरवर्ड, स्टॉप और जो वॉल्यूम अप एंड डाउन बहुत इजीली आप कर सकते हैं फंक्शन की को दबा के, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है जब भी आप किसी चीज़ को एक्सेस करना चाहते हैं तो वहाँ उस केस में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको जो है 3 लाइट्स भी मिल जाती हैं जो कि नम लॉक के लिए होता है, कैप्स लॉक के लिए होता है और आई थिंक स्क्रॉल डाउन है के लिए होता है। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात इस कीबोर्ड में फ्रेंड्स मुझे लगी है न्यूमेरिक सेक्शन जो है इसमें है। काफ़ी सारे जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स आते हैं सस्ते वाले एंड ऑल्सो उनमें जो है न्यूमेरिक सेक्शन नहीं होता, तो थोड़ी बहुत उससे प्रॉब्लम हो जाती है जब भी न्यूमेरिक का हमें काम होता है। बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिट्रैक्टेबल स्टैंड मिल रहे हैं, यानी आप काफ़ी आसानी से इसे रख सकते हैं और थोड़ा ऊंचाई पे हो जाएगा तो आपको बेटर टाइपिंग जो है उसमें एक्सपीरियंस मिलेगा। और साथ साथ आपको रबर पैड्स भी मिल जाते हैं जो कि आपके जो कीबोर्ड है उसको ज़्यादा हिलने नहीं देंगे जब आप अगर गेमिंग और कोई अपना प्रिसाइज वर्क कर रहे होंगे तो उस वक्त पे। तो फ्रेंड्स, केबल आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे जो है स्लीव्स में आए हुए हैं। इवन इट्स गोल्ड प्लेटेड भी है ये, क्योंकि काफ़ी अच्छी बात है, कोरोजन वगैरह से बचाएगा और सिग्नल्स को जो है वो काफ़ी अच्छे से भेजेगा। और आपको इसमें जो है एक टाई भी मिल जाती है जिससे आप अगर इसे लॉक करके रखना चाहें तो काफ़ी इजीली रख सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं इसके मैकेनिकल की कैप्स के साउंड कितने अच्छे हैं। मैं आपको सुना देता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा कीबोर्ड्स में आपको अलग अलग तरीके से सुनने के लिए मिलते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें आपको कितना अच्छा लाउड एंड क्लियर मैकेनिकल साउंड मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से जो है काफी लाउड एंड क्लियर इसका साउंड है, काफी अच्छा है। तो फ्रेंड्स, अब जिसके जो है 7 कलर एलईडी मोड जो है वो चेकआउट कर लेते हैं विद 5 ब्राइटनेस लेवल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, फंक्शन की को दबाना है और यहाँ पर अगर आप INS की दबाएंगे तो आपको पहला जो मोड है वो यहाँ पर दिख जाएगा। आई थिंक जो वेव फॉर्म वाला मोड है काफी अच्छा है मेरे हिसाब से। और नेक्स्ट जो मोड है वही फंक्शन की को आपको HM की दबानी है यहाँ पे, तो चेंज हो जाएगा ब्रीदिंग मोड में, जो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद आपको फंक्शन की के साथ यही सारी कीज दबानी है तो आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑफ जो फंक्शन है वो PV को दबा के हैं, तो यहाँ पर सिंगल आई थिंक वेव मोड है। जब भी आप किसी की को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर वेव साइड्स में जाएंगी। और जो अगला है वो आपको डेल को दबाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो वेव्स है वो फॉर्म हो रही है, इसको आप चेंज कर सकते हैं। चाहे तो आप वेव को राइट साइड को चला लें या फिर लेफ्ट साइड को, वो भी आप एरो की से चेंज कर सकते हैं जिस साइड को आप फ्लो कराना चाहें। और नेक्स्ट भी जो है आपको दबाना है यहाँ पे एंड की से जो है यहाँ पर गेमिंग मोड चालू हो जाता है, जो वन ऑफ द मेरा फेवरेट मोड है। तो यहाँ पर इजीली जो है जब भी आप गेमिंग कर रहे होंगे तो आपको बहुत इजी होगा कीज में, जो कि यहाँ पे प्री डिफाइंड है ऑलरेडी, और ये भी आप यूज कर सकते हैं।
वो भी फंक्शन प्लस एंड की को दबा के। नेक्स्ट ऑफ जो इसका फंक्शन है एट लास्ट, आप इसे नेक्स्ट की जो है वो आप डी को दबाएंगे तो आपको नेक्स्ट ऑफ जो मोड नजर आ जाएगा कि पर की जब आप प्रेस करेंगे तो आपको उस पर अलग अलग कलर्स जो है देखने के लिए मिल जाएंगे। ये भी एक काफी अच्छा मोड मुझे लगा। साथ ही साथ जो एट द एंड का जो लास्ट मोड है वो आपको फंक्शन की प्लस SL दबाएंगे तो आपको मिल जाएगा। इसमें एक जो है आई थिंक स्नेक जो आप गेम नोकिया में प्ले करते थे, ऐसे ही कुछ स्नेक जो है इसमें रन करेगा, जो काफी अच्छा लग रहा है और स्टार्टिंग से लेके एंड तक मूव करता रहता है। और यहाँ पे जो ब्राइटनेस मोड में आपको कह रहा था फ्रेंड्स, ब्राइटनेस आप इसकी चेंज कर सकते हैं एरो कीज को अप डाउन करके। जितने आप एरोज डाउन करते जाएंगे तो ये ब्राइटनेस कम हो जाएगी, और फुल ब्राइटनेस करनी है आपने तो फंक्शन प्लस एरो की अप दबाना है तो मैक्सिमम ब्राइटनेस में आप यहाँ पर आ जाएंगे। तो फ्रेंड जैसे कि आपने अभी अनबॉक्सिंग तो देख ही ली होगी और उसमें मैंने आपको इसके काफी सारे फीचर्स के बारे में बता ही दिया है। साथ साथ ये फुल साइज कीबोर्ड है, इसमें आपको न्यूमेरिक सेक्शन भी मिल जाता है जो मोस्ट ऑफ द कीबोर्ड्स में आपको नहीं मिलता है। साथ साथ इसमें 7 LED मोड्स हैं, आपको 5 ब्राइटनेस के लेवल्स मिल जाते हैं। ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है, मैंने टेस्ट करी है। और इसमें आपको एट द बैक में स्टैंड्स भी मिल जाते हैं बैक में, जो कि काफी कंफर्टेबल एक्सपीरियंस देंगे आपको जब आप गेमिंग कर रहे होंगे या फिर आप कोई टेक्स्ट वगैरह लिख रहे होंगे। और साथ साथ इसकी जो केबल है वो भी काफी लंबी है, यानी अगर आप दूर तक भी इसे रन आउट करते हैं तो इजीली आप इसे कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स अब आप लोग जानना चाह रहे होंगे कि इसका प्राइस पॉइंट कितना है। अगर आप इसे जो है ऑनलाइन ढूंढेंगे कहीं पे तो आपको लगभग 2700 रुपीज के आसपास मिल जाएगा, और अगर आप दिल्ली में रहते हो और नेहरू प्लेस मार्केट में से परचेज करेंगे तो आपको 2400 रुपए के आसपास मिल जाएगा। यहाँ पर आपकी थोड़ी बहुत सेविंग हो जाएगी। तो अब ओवरऑल मैं ये कहना चाहूंगा ठीक ठाक कीबोर्ड है ये, जैसे कि ये प्रीमियम कीबोर्ड है और इससे पहले आपने प्रीमियम कैबिनेट देखा था तो उसके साथ आपके प्रीमियम मैच कर जाएगा अगर आप इसे परचेज करते हैं तो फ्रेंड्स अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको जो है ऑफिशियल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे भी जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिर अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है इस प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड की तो मुझे लाइक बटन दबा के जरूर बताइएगा। अगर आपको पसंद नहीं आई तो आप वो डिसलाइक बटन भी दबा सकते हैं, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन भी दबा लीजिए। मैं और अनबॉक्सिंग की रिव्यूज वीडियोस आपके लिए आगे लाता ही रहूंगा।